अगर आपको लाखों का नुकसान बचाना है तो कार हमेशा लोन पे लेना, ना कि कैश में। आइए बताता हूँ कैसे। सो हेलो एंड वेलकम टू द एपिसोड 10 ऑफ डिकोडेड बाय प्रणव। मान लो आपके पास 10 लाख रुपए और आप एक कार लेने जाते हो, तो उसमें आप 2 लाख डाउन पेमेंट करने के बाद आपके पास बचेंगे 8 लाख रुपए। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप वो 8 लाख भी देके पूरी कार कैश में ले लो, ना लोन ना ईएमआई, या फिर आपके पास दूसरा एक बेटर ऑप्शन है जिसमें आप 8 लाख रुपए का लोन करोगे और बाकी जो आपके पास 8 लाख कैश बचा उसकी करोगे आप एफडी। अब समझते हैं कैलकुलेशन। जो आपने 8 लाख रुपए लोन लिया है वो आपको बैंक देगा 9% रिड्यूसिंग इंटरेस्ट रेट पे 5 साल के लिए, जिसकी ईएमआई बनेगी आपकी 16,600 रुपए। तो इस ईएमआई के साथ 5 साल में आप बैंक को दोगे 2 लाख रुपए इंटरेस्ट, तो टोटल अमाउंट बनेगा 10 लाख रुपए। वहीं जो पैसा आपने 8% इंटरेस्ट रेट पे एफडी में इन्वेस्ट किया था वो पैसा बन जाएगा आपका 12 लाख रुपए। तो इन टोटल आपको 4 लाख रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा एफडी पे। तो 2 लाख का हुआ ना डायरेक्ट फायदा। तो फॉर मोर डिटेल्स रीड द कैप्शन बिलो एंड कीप फॉलोइंग फाइनेंस बाय प्रणव फॉर सच मोर फाइनेंशियल इनसाइट्स।